नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रथमेश जैन, एक नी एक्सपर्ट। मुझे कई पेशेंट्स ये पूछते हैं कि हमारे घुटने में से आवाज़ आती है, घुटने में से आवाज़ आई, अब हम क्या करें? तो आज मैं ये वीडियो लेके आया हूँ ये बताने के लिए कि घुटने में से आवाज़ कितने तरह की होती है और उसका क्या सिग्निफिकेंस होता है, उसका क्या इंपॉर्टेंस होता है। पहली आवाज़ जो होती है वो है पॉप होती है। सडनली एकदम से ज़ोर से आवाज़ आती है, आपको घुटने में इंजरी हुई और एकदम से आपको घुटने में ज़ोर से आवाज़ सुनाई दी, पॉप या टक करके ज़ोर से आवाज़ सुनाई दी आपको, उसको पॉप बोलते हैं। और ये आवाज़ यूजुअली एक सिग्निफिकेंट आवाज़ होती है और इसका मतलब ये होता है कि आपके अंदर का, घुटने के अंदर का वॉशर जिसको गद्दी बोलते हैं या फिर लिगामेंट टूट गया है और इसके लिए डेफिनेटली आपको एक ऑर्थोपेडिक सर्जन की सलाह लेनी चाहिए। दूसरी जो मोस्ट कॉमन आवाज़ हमने देखी है वो है क्लिक की आवाज़। क्लिक क्या होता है? क्लिक का मतलब ये होता है कि आप घुटना मोड़ रहे हैं और सीधा कर रहे हैं, और जब आप मोड़ रहे हैं और सीधा कर रहे हैं उसके बीच में एक पर्टिकुलर पोजीशन पे घुटने में एक टक करके या टिक करके क्लिक करके आवाज़ आएगी और ये एक पर्टिकुलर पोजीशन पे आएगी। मतलब जैसे आप जितना मोड़ रहे हैं और जितना मोड़ रहे हैं सीधा कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर पोजीशन पे ये आवाज़ आएगी और ये आवाज़ यूजुअली घुटने के अंदर कोई गादी फट गई हो या लिगामेंट का टुकड़ा जो घुटने में फंस रहा हो उसके कारण होता है और ये यूजुअली क्रॉनिक केसेस में होता है। इसका मतलब ये होता है कि आपको लिगामेंट की या गादी की इंजरी हुई है और आप उस पर चल रहे हैं तो फिर ये क्लिकिंग जो है वो आपको रहेगी और पर्टिकुलर पोर्शन पे जब आप मोड़ोगे सीधा करोगे एक उस पर ऐसा मौका आएगा कि वो आवाज़ आएगी, फिर वो आवाज़ चली जाएगी। तीसरी जो आवाज़ आती है उसको बोलते हैं क्लंक। ये क्लंक जो आवाज़ आती है वो टक करके आती है और यूजुअली बहुत कॉमनली हमारे जब जॉइंट रिप्लेसमेंट होता है जिन पेशेंट्स में, उनमें हमको देखने को मिलता है जॉइंट रिप्लेसमेंट के बाद। और क्यों होता है कि जो टकनी होती है घुटने के ऊपर की, जो पटेला की हड्डी होती है उसके ऊपर एक नोड्यूल बन जाता है जो एक मूवमेंट में फंस जाता है और जब मरीज घुटना मोड़ के सीधा करने की कोशिश करता है तो वो क्लंक करके आवाज़ आती है और ये डिस्टर्बिंग आवाज़ होती है। और यूजुअली ऐसे केसेस के लिए हम लोग एक आर्थोस्कोपिक सर्जरी करते हैं जिसको आर्थोस्कोपिक पटेला क्लंक, दूरबीन से हम वो जो पटेला का ऊपर का नोडुल बन गया वो निकाल देते हैं और वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। चौथी जो आवाज़ हमको आती है वो क्रीकिंग आवाज़ आती है। क्रीकिंग मतलब कर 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 कर। ये आवाज़ यूजुअली घुटने में अगर घिसारा आ जाता है और एडवांस स्टेज में होता है तो देखने को मिलती है। ये इसलिए आती है क्योंकि आपकी जो स्मूथ सतह होती है, एक चिकनी सरफेस होती है आपकी घुटने की, चिकनी सतह होती है वो खुरदरी हो जाती है और उसके कारण से जब घुटना मोड़ते हैं और सीधा करते हैं तो कर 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 की आवाज़ आती है और ये घुटने में घिसारा, ये घुटना खराब हो जाने का, ये घुटने में डीजनरेशन, ये ऑस्टियोआर्थराइटिस का लक्षण होता है। अगर ऐसा है तो आपको अपना एक्सरे कराना चाहिए और अपने ऑर्थोपेडिक सर्जन की मदद लेनी चाहिए। पांचवी जो आवाज़ हमको कॉमनली देखने को मिलती है वो क्रैकलिंग नॉइज होती है और ये हमको तब देखने को मिलती है जब कोई कसरत के डॉक्टर, फिजियोथेरेपिस्ट या डॉक्टर फोर्सफुली आपका घुटना मोड़ देते हैं तब कर करके आवाज़ सुनाई देती है। इसको क्रैकलिंग नॉइज बोलते हैं और ये अंदर के जो एडेशंस बन जाते हैं आपके, ये अंदर के जो आपके जो घुटने के अंदर के रेशे टाइट हो जाते हैं और वो टूटने के कारण ये आवाज़ होती है। नॉर्मली हम किसी भी तरह का घुटने पे फोर्स मैनिपुलेशन का समर्थन नहीं करते हैं, वो नहीं किया जाना चाहिए। इसीलिए हम यूजुअली खुद भी और अपने फिजियोथेरेपिस्ट को भी हम यही सलाह देते हैं कि अब आप फोर्स बेंडिंग घुटने का नहीं करें। छठी जो आवाज़ आती है उसको स्नैपिंग बोलते हैं। ये घुटने के बाहर की तरफ होती है और ये घुटने के बाहर की जो बैंड्स होते हैं जिसको इलियोटिबियल बैंड, ये तो बाइसेप्स टेंडन बोलते हैं, उसके कारण आती है और घुटने के बाहर के जो बरसा होते हैं उसके ऊपर जो टेंडन है वो स्नैप करती है, टक टक टक। और ये भी हर बार जब आप मोड़ोगे और सीधा करोगे तब आवाज़ आएगी और घुटने के बाहर की तरफ आती है। तो इसको स्नैपिंग इलियोटिबियल बैंड सिंड्रोम, ये तो स्नैपिंग नी सिंड्रोम बोलते हैं और ये यूजुअली हमको बाहर की तरफ देखने को मिलती है। जैसा मैंने आपको बताया बच्चों में क्लिकिंग की आवाज़ आए या बच्चों में आपको जो आवाज़ आती है और हर बार बेंडिंग और सीधा करने को होती है, ये कई बार डिस्कॉइड मेनिस्कस जिसमें आपकी जो गद्दी होती है वो बच्चों में सूजन, जिसमें सूजन हो जाती है, जो जन्मजात वो गद्दी बड़ी होती है उसमें भी आ सकती है। तो अगर बच्चों में आपको हर बार मोड़ने पे सीधा करने पे क्लिकिंग की आवाज़ आती है तो ये एक डिस्कॉइड मेनिस्कस का लक्षण हो सकता है। अब हम आते हैं वो आवाज़ जो हमें सबसे कॉमनली देखने को मिलती है जिसको फाइन क्रेपिटस बोलते हैं और ये हमारे एक्सपीरियंस में करीबन 30 से 40% लोगों में आमतः स्वतः ही पाई जाती है। और अच्छी बात यह है कि ये सबसे कॉमन आवाज़ है जो घुटने में होने वाली है, परंतु ये सिग्निफिकेंट नहीं होती है, इसमें कोई चिंता वाली बात नहीं होती है। ये बिना किसी प्रॉब्लम के, बिना किसी तकलीफ के भी हो सकती है। और अगर आपको घुटने में इस तरह की आवाज़ आती है, फाइन क्रेपिटस की या फाइन आवाज़ें आती हैं कर कर की, तो
मोस्ट चांसेस ये हैं कि आपको कोई घुटने में तकलीफ नहीं होगी, आपका घुटना बिल्कुल अच्छा होगा। स्पेसिफिकली इसमें ये ध्यान रखना है कि आपके घुटने में आवाज तो आ रही है पर उसमें उसके साथ साथ दुखावा नहीं है। अगर यही फाइन कैपिटिस आपको हल्की आवाज आती है और उसके साथ थोड़ा आपको दुखावा होता है तो दो लक्षण हो सकते हैं, या तो पटेलोफिमोरल जो टकनी है उसमें कोई प्रॉब्लम हो, जैसे पटेलोफिमोरल इंस्टेबिलिटी हो गई, या उसमें थोड़ा घिसारा हो गया, या पटेलोफिमोरल सिंड्रोम हो गया, तो उसमें थोड़ी आवाज थोड़ा दुखावा हो सकता है। और कई बार ऐसा होता है कि हल्का घिसारा आपके घुटने में शुरू हुआ है जिसको ऑस्टियोआर्थराइटिस बोलते हैं, उसमें भी फाइन क्रेपिटस और थोड़ा दर्द हो सकता है। तो हल्की कड़कड़ की आवाज़ हल्के दुखावे के साथ आती है तो एक बार अपने ऑर्थोपेडिक सर्जन से आप एक परामर्श ले लें कि इसमें कोई चिंता वाली बात तो नहीं है। खास मैं इसमें आपको एक बताना चाहूँगा, एक ट्राइबो न्यूक्लिएशन करके फिनोमिनन होता है और इसमें जब आप घुटना मोड़ते हो सीधा करते हो तो घुटने के अंदर एयर बबल्स बन जाते हैं जो छूटते हैं। तो कई बार कभी आपने देखा होगा कई लोग उंगलियां मोड़ के आवाज़ निकाल सकते हैं, कई बार लोग घुटना मोड़ के आवाज़ निकाल सकते हैं। तो ये एक ट्राइबो न्यूक्लिएशन फिनोमिनन होता है, ये नॉर्मल होता है, इसमें किसी तरह की चिंता करने वाली बात नहीं है। तो अगर आप घुटना मोड़ के या उंगलियां मोड़ के आवाज़ निकाल सकते हैं तो इसमें बहुत चिंता वाली बात नहीं होती। अगर आपको इससे घुटने में आवाज़ आने के संबंधित कोई भी शिकायत है तो आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख के भेज सकते हैं। धन्यवाद।